हेलो गाइस, आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं नोट इन्फिनिक्स 8i। पाकिस्तान में सबसे बेस्ट प्राइस में और सबसे बेस्ट गेमिंग फ़ोन है इस टाइम। तो गाइस, ऐसी मज़ीद वीडियो देखने के लिए ना मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए एक मज़ीद न्यू से न्यू प्रोडक्ट की वीडियो लेकर आ सकूँ। अच्छा, तो गाइस अब हम शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग करना। अब हम बॉक्स ओपन कर लेते हैं। अच्छा, तो अब डिवाइस को हम ज़रा साइड पे रख देते हैं। देखते हैं हमारे बॉक्स में से हमें क्या क्या मिलता है। ये 3 इमी नंबर्स के स्टिकर्स वगैरह, पिन है, ये वारंटी कार्ड वगैरह। ये हमें यहाँ पे मिल जाता है चार्जर टाइप सी 18 वाट का। तकरीबन 0 to 100% ये कर देगा 1 घंटा 20 मिनट में। 0 to 100 कर देगा हमारी मोबाइल की बैटरी को। ये टाइप सी की केबल है। केबल की क्वालिटी बस नॉर्मल है, लेकिन अच्छी है, इतनी नॉर्मल भी नहीं है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्या मिलता है। और बॉक्स में से कवर है, ये भी वारंटी कार्ड है। इसके साथ हमें एक प्रोटेक्टर मिलता है जो कि आप कभी भी यूज़ ना करें, लेकिन उसके साथ में कोई प्रोटेक्शन नहीं मिल सकती। ये भी इसका एक वारंटी कार्ड है इंफिनिक्स का। ओके, तो ये सब चीज़ें अब हम साइड पे करते हैं। अब इसको साइड पे करके हम चलते हैं अपनी डिवाइस की तरफ और बाकी चीज़ों की तरफ। ये रहा आप कवर, सिलिकॉन कवर है। इतनी ज़्यादा प्रोटेक्शन नहीं देगा, बस हल्के फुल्के स्क्रैचेस से बचाएगा। और इसमें हमें 4 कलर्स मिल सकते हैं, ये जो आपको पिक्चर्स में दिखाया। इसका स्क्रीन में पंच होल कैमरा, लेकिन एक साइड पे है, लेफ्ट साइड पे दिया हुआ, बिल्कुल छोटा सा। इन्फिनिक्स ने एक नई चीज़ दी है, तो इसका फिंगरप्रिंट सेंसर है, वो भी साइड पे होगा। और ये इसका फिंगरप्रिंट सेंसर है। अंडर डिस्प्ले सेंसर से काफ़ी बेहतर है सैमसंग की क्वालिटी में से। काफ़ी अच्छा कलर है, ग्रेडियंट कलर के साथ अंदर आपको पैटर्न भी नज़र आएगा जो इसकी बैक और मज़ीद खूबसूरत बनाता है। तो डिवाइस ऑन हो चुकी है, हम देखते हैं। ये देखिए ऑन हो चुकी है। स्क्रीन कलर तो इसके बहुत ही प्यारे हैं। ओके, तो ओपन करके देखते हैं। ये इसका कैमरा रिजल्ट है मेरे कैमरे का। कैमरे में बहुत सारे मोड्स हैं। 48 मेगापिक्सल है बैक कैमरा का, जो मेन सेंसर है वो 48 मेगापिक्सल। जूमिंग चेक करें आप, माइक्रो कितनी अच्छी जूम कर रहा है, वो फोकस में है।
ये देखें इसका माइक्रो सेंसर जो कि 2 मेगापिक्सल का है। इससे आप बिल्कुल जूम की पिक्चर्स भी देख सकते हैं बहुत क्लियर क्वालिटी में। ये देखें ये इसका माइक्रो सेंसर जो कि टू मेगापिक्सल का है। ये देखें इसका फोकस। स्लो मोशन वीडियोस वगैरह। ये इसका सेल्फी कैम भी इसका बहुत बेहतरीन है। ये देखें जैसे हम सेल्फी कैम करते हैं कैमरे के साथ में रिंग की शेप में ना लाइट नज़र आती है जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है, कैमरे की लुक को और मज़ीद अच्छा बनाती है। तो इसकी स्पीड चेक करेंगे अभी मैं, इसका रिफ्रेश रेट स्क्रीन का 300 ppi के पास पिक्सल डेंसिटी है इसकी। ये कुछ ऐप्स मैंने ओपन करके मिनिमाइज किए हैं तो सारी रन हो रही हैं इजीली। इसका फिंगर से ये बैक पे ग्रिल है स्पीकर्स की और 3.5 mm के जैक है हेडफोन। अब हम इसकी सिम की स्लॉट ओपन करके देखते हैं उसकी क्वालिटी और उसमें कितनी सिम्स और क्या कार्ड है कितने कार्ड लगते हैं। अच्छा तो अब हम इसकी सिम की स्लॉट निकालते हैं बाहर। ये देखिए ये वाटर को रोक पानी को रोकने के लिए वाटर रेजिस्टेंस बनाने के लिए इसमें रबड़ भी दी गई है ताकि पानी अंदर ना जाए। ये जो ब्लैक लाइन नज़र आ रही है इसमें 2 सिम और एक एसएसडी कार्ड लगता है माइक्रो एसएसडी कार्ड। ये देखिए ये ब्लैक कलर की जो लाइन है बल्कि नॉर्मल पानी की जगह आप किसी भी हल्के पानी में ये 5 मिनट 10 मिनट तक वाटर प्रूफ रह सकता है। तो हम इसमें लगा देते हैं जैक। ये देखें बिल्कुल टाइट से लगती है ताकि कोई पानी या डस्ट वगैरह कुछ भी इफेक्ट ना हो। मैं आपको इसकी शाइनिंग चेक करवाता हूँ बैक की नॉर्मल लाइट में। ये देखिए इसका पैटर्न देखें कितना प्यारा है जो इसकी ब्लैक ब्यूटी को मज़ीद बढ़ा देता है। ये देखिए इसके कैमरे के सेंसर बहुत ही चीप रेट में बहुत ही बेहतरीन डिवाइस है गेमिंग मोबाइल है ये।